एबे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर पाणीपाग को नहीं एक बड़ खबर सामना आसी। तेज बर्तमान जहाँ सूचना मिली ओडिशा रे आगामी दिन में अत्यधिक मात्रा वर्षार संभावना रही बेले ट्विन सिटी रे आहरी 3 घंटा पर्यंत प्रबल वर्षार संभावना रही। तेबे कटक एवं भुवनेश्वर समेत ओडिशार आउ केतेक जिला वार्निंग जारी कर तेबे केउ सब जिले में अत्यधिक मात्रा वर्षार संभावना रही एवं केउ सब जिला वार्निंग जारी कर भिडियो संपूर्ण अपडेट पाइपर। ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ, चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपरे ऑन कर रखंतु जहाँफल लेटेस्ट पाणीपागर सटीक सूचना सर्वप्रथम आम चैनल रे आपण पाई परिबे। तेबे लेट नकर चलंतु खबर उपरे नजर पकाइबा। तेबे वर्तमान जहाँ सूचना मिली अधा ओडिशा रे जारी रही वर्षा। एपटे ट्विन सिटी रे मध्य प्रबल वर्षा देखा मिलता बेले आगामी 3 घंटा पर्यंत पुणी सतर्क रहिबाकू परामर्श देइछे पाणीपाग केन्द्र। तेबे बिजुली घड़घड़ी सह आगामी 3 घंटा पर्यंत कटक एवं भुवनेश्वर प्रबल वर्षा को नहीं पूर्वानुमान कर पाणीपाग केन्द्र पक्षर। सेहीपरि भुवनेश्वर पर रेड वार्निंग अलर्ट जारी कर बेले कटक पर येलो वार्निंग जारी कर सेहीपरि मालकानगिरी, कोरापुट, रायगड़ा, गजपति एवं गंजाम, पुरी, खोर्धा, नयगढ़, सोनपुर, बौद्ध, नुआपड़ा, बलांगीर, कलाहांडी, कंधमाल, नवरंगपुर, कोरापुट, बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, कटक, जगतसिंहपुर, सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा, बरगढ़, संबलपुर, देवगढ़, अनुगुल, ढेंकानाल, केन्दुझर, मयूरभंज भली जिलागुड़ी को येलो वार्निंग जारी कर सब जिलागुड़िक गोटे किंबा 2टी स्थान में प्रबल वर्षा एवं बिजुली घड़घड़ी सहित झटकार पवन 30 ରୁ 40 किलोमीटर प्रति घंटे होगा संभावना रही। सेहीपरि अक्टोबर 4 तारिख पर कलाहांडी, कंधमाल, रायगड़ा, कोरापुट, मालकानगिरी, गंजाम, गजपति, कटक, मयूरभंज, केन्दुझर, नयगढ़, खोर्धा, पुरी, सोनपुर, बौद्ध, नुआपड़ा, बलांगीर, नवरंगपुर, बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, अनुगुल, ढेंकानाल भली जिलागुड़ी को येलो वार्निंग जारी कर सबु जिले में गोटे किंबा 2टी स्थान में प्रबल वर्षार संभावना को नहीं एवं घड़घड़ी सह झटकार पवन 30 ରୁ 40 किलोमीटर प्रति घंटे होबार संभावना रही। से आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर सब जिला येलो वार्निंग जारी कर तेबे ओडिशा रे अत्यधिक मात्रा वर्षार संभावना रही बेले आपणक जिले में केमिति वर्षार संभावना रही एवं आपणक जिले में वर्षा केते प्रतिशत होची वीडियो कमेंट बॉक्स रे निश्चय कमेंट करी जणांतो। तेबे यह आज मुख्य खबर। जदि वीडियोटी आपको भल लगी थाई वीडियो को लाइक करूँ, सांगसाथी मान सहित वीडियोटी को अधिक मात्रा व्हाट्सएप जरिए शेयर करूँ। जदि आम चैनल आप प्रथम थर पर चैनल वीडियो देखुं ताहले चैनल टी को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपरे ऑन कर रखंतु जहाँफल लेटेस्ट पाणीपागर सटीक सूचना सर्वप्रथम आम चैनल आप पाई परिबे। ब्यूरो रिपोर्ट, स्वागत ओडिशा।